Hello everyone. My early home is chapter 6 of class 4th. The first place that I can well remember was a large pleasant meadow with a pond of clear water in it. जो पहली जगह मुझे अच्छे से याद है वो एक बहुत बड़ा pond है साफ पानी का. Some shady trees leaned over it and rushes and water lilies grew at the deep end. और कुछ छायादार पेड़ उसके ऊपर झुके हुए हैं उस पोंड के ऊपर और कुछ वाटर लिलीज उसके गहराई में उगे हुए हैं. ओवर द हेज on one side we looked into a plowed field and on the other we looked over a gate at our master's house which stood by the roadside. और उसकी एक साइड के किनारे पर हमें जुते हुए खेत नजर आते हैं और दूसरी साइड हमें अपने मास्टर के घर का गेट दिखता है जो कि रोड के साइड में है. एट द टॉप ऑफ द मीडो वॉज अ ग्रूव ऑफ फियर ट्री एंड एट द बॉटम अ रनिंग ब्रूक ओवरहंग बाय अ स्टीप बैंक. और मीडो के टॉप पे हमें क्या दिखते हैं? छोटे छोटे ट्रीज दिखते हैं और उसके नीचे हमें क्या दिखती है? एक ब्रूक होती है, छोटी सी नदी, एक बहती हुई छोटी सी नदी. While I was young, I lived upon my mother's milk and I could not eat grass. और जब मैं छोटा था मैं सिर्फ अपनी मम्मी का दूध पीता था और घास नहीं खाता था. In the daytime I ran by her side and at night I lay down close by her. और दिन में मैं उनके साथ साथ भागता था और रात को उनके पास सो जाता था. When it was hot we used to stand by the pond in the shade of trees. और जब गर्मी होती थी हम उस पॉन्ड के पास जो पेड़ की छाया है वहां खड़े होते थे. And when it was cold we had a nice warm shed near the groove. और जब सर्दी होती थी तो हमारे पास एक अच्छी सी शेड थी, गरम शेड थी. शेड मतलब होता है छाया. As soon as I was old enough to eat grass, my mother used to go out to work in the daytime and come back in the evening. और जैसे जैसे मैं बड़ा होता गया और घास खाने लगा मेरी मम्मी काम के लिए दिन में जाती थी और शाम को वापस आती थी. There were 6 young colts in the meadow besides me. और मेरे साथ ही 6 और घोड़े के बच्चे थे. कोल्ट्स होता है घोड़े के बच्चे. They were older than I was. वो मेरे से बड़े थे. Some were nearly as large as grown up horses. और कुछ बड़े हो चुके थे जैसे जो पूरे घोड़े मतलब घोड़े की तरह ही पूरे बड़े हो गए थे. I used to run with them. मैं उनके साथ भागता था एंड हैड ग्रेट फन और बहुत मजा करता था. वी यूज टू गैलोप ऑल टुगेदर राउंड एंड राउंड द फील्ड एज हार्ड एज वी कुड गो. और हम खेतों के चारों तरफ बहुत जोर से भागते थे, जितना तेज हम भाग सकते थे उतना तेज. समटाइम्स वी हैड रेदर रफ प्ले for they would frequently bite and kick as well as gallop. और कभी कभी हम बहुत रफली खेलते थे और एक दूसरे को काटते थे और लात मारते थे और बहुत जोर से भाग जाते थे. One day when there was a good deal of kicking, my mother whined to me to come to her and then she said, I wish you to pay attention to what I am going to say to you. और एक बार और जब मैं अपने दोस्त को लात मारने ही वाला था तो मेरी मम्मी ने मेरे को अपनी तरफ बुलाया और कहा कि जो भी मैं कहूंगी मैं चाहती हूँ तुम उसको ध्यान से सुनो. The colts who live here are very good colts, but they are cart horse colts, and of course they have not learned manners. जो भी
घोड़े के बच्चे यहाँ पर रहते हैं, वो बहुत अच्छे बच्चे हैं। और वो और वो टांगा चलाने वाले घोड़े होते हैं। टांगा चला टांगा मतलब क्या होता है? घोड़ा गाड़ी। एंड ऑफ कोर्स दे हैव नॉट लर्नड मैनर्स, और उनमें कोई मैनर्स नहीं होते। यू हैव बीन वेल ब्रेड एंड वेल बोर्न। योर फादर हैज अ ग्रेट नेम इन दीज पार्ट्स एंड योर ग्रैंडफादर won द कप 2 years एट द न्यू मार्केट रेसेस। और वो कहती हैं कि तुम एक बहुत अच्छी फैमिली के हो और तुम्हें अच्छी परवरिश दी गई है, और तुम्हारे पिताजी का इन जगहों में बहुत नाम है, और तुम्हारे दादाजी ने 2 साल पहले न्यू मार्केट रेसिस में कप जीता था। कप मतलब फर्स्ट प्राइज। योर ग्रैंड मदर हैड द स्वीटेस्ट टेम्पर ऑफ एनी हॉर्स आई हैव एवर न्यू। और जो तुम्हारी दादी हैं वो बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करती। जितने भी घोड़ों को मैं जानती हूँ, सबसे अच्छा स्वभाव उन्हीं का है। एंड आई थिंक यू हैव नेवर सीन मी किक और बाइट। और मुझे लगता है कि तुमने कभी भी मेरे को लात मारते हुए या किसी को काटते हुए नहीं देखा। आई होप यू विल ग्रो अप जेंटल एंड गुड। और मैं चाहती हूँ कि तुम बहुत जेंटल और अच्छे तरीके से बड़े हो। एंड नेवर लर्न बैड वेज, और कभी भी गलत तरीके ना सीखो। डू योर वर्क विद अ गुड विल, और अपने काम को बहुत अच्छे से करो। लिफ्ट योर फीट अप वेल व्हेन यू ट्रोट एंड नेवर बाइट और किक इवन इन प्ले। तुम अपने पैरों को तेजी से उठाओ और कभी किसी को मत काटो, और किसी को लात भी मत मारो, चाहे तुम खेल ही क्यों ना रहे हो।